एक गांव की कच्ची सड़क पर एक बंदर बैलगाड़ी चला रहा था। बैल धीरे धीरे चल रहे थे और गाड़ी में बैठे थे उसके 3 बंदर दोस्त। एक बोला, अरे ड्राइवर भैया, जरा तेज। बंदर हंसकर बोला, सब्र रखो, ये बैलगाड़ी है, रॉकेट नहीं। रास्ते में सबने ताली बजाई, गाना गाया और हंसते हंसते सफर पूरा हुआ। गांव पहुंचे तो सब बोले, मजा आ गया, दोस्ती हो तो सफर भी उत्सव